ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर कहते हैं। ये खेतों में काम करता है और भारी चीजें खींचता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं लोडर। लोडर को हिंदी में लोडर कहते हैं। ये मिट्टी, रेत और पत्थर उठाने का काम करता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। ये सड़क को दबाकर मजबूत बनाता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये मिट्टी और पत्थर ढोने का काम करता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं कंक्रीट मिक्सर ट्रक। कंक्रीट मिक्सर ट्रक को हिंदी में कंक्रीट मिक्सर ट्रक कहते हैं। ये सीमेंट को घुमाकर तैयार करता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में एक्सकवेटर कहते हैं। ये गड्ढा खोदने और मिट्टी निकालने में मदद करता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं ट्रेलर ट्रक। ट्रेलर ट्रक को हिंदी में ट्रेलर ट्रक कहते हैं। ये बहुत सारा सामान एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं पेवर फिनिशर। पेवर फिनिशर को हिंदी में पेवर फिनिशर कहते हैं। ये नई सड़क बिछाने का काम करता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये बहुत भारी चीजें ऊपर उठाता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं जेसीबी। जेसीबी को हिंदी में जेसीबी कहते हैं। ये मिट्टी खोदने और उठाने की मशीन है।